देखी बनाना और गड़िया नहीं। तो क्या नाम है जी आपका? रवि। कहाँ के रहने वाले? कलहेड़ी पिंड जी। कलहेड़ी। ये कहाँ होता है जी? शहर मरिंडा, डिस्ट्रिक्ट रोपड़ी। रोपड़ के जी। तो आज मार्केट मंडी में कितनी गाय लेके आए? 8 गाय लेके आए। 8 गाय लगी। तो कितने दूध वाली गाय है आपके पास? 50 लीटर तक गाय है। 50 लीटर? 20 लीटर से लेके 50 लीटर तक। 20 लीटर से लेके 50 लीटर तक की गाय आपके पास है। तो कोई बंदा अगर आपसे 2 टाइम दूध निकाल के लेना चाहे तो आप दे सकते हो? जी दे सकते हैं। दे सकते हो। तो उसके लिए वो आपके पास में आके रुकेंगे करेंगे तो इसका प्रबंध वगैरह का क्या रहेगा? रहने का, खाने का सब प्रबंध आप करवा के जी सब कुछ करवा के। और उनके पास में पैसे कैश नहीं होते हैं, ऑनलाइन ट्रांसफर होता है, चेक ड्राफ्ट होता है, तो वो आप ले सकते हो? जी जी जी। वो क्या अच्छी तौर दी। हाँ जी ट्रांसफ़र नेफ्ट करवा सकते हैं, वो खाते में ट्रांसफ़र करवा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो आपका फ़ोन नंबर कितना होता है? फ़ोन नंबर 9041094885। और भी कोई नंबर है? 9872476742। तो ये जो जर्सी गाय है ये कितने दूध वाली गाय होगी? इस जर्सी के नीचे भी 20 लीटर चीज़ तैयार है। 4 दिन हुए इसको बच्चा और 20 किलो दूध तैयार है। ये जो काली गाय है इसका क्या कंडीशन होगी भाई? भाई ये फर्स्ट टाइम है, इसके अभी 10 रोज पड़े हैं। ये जर्सी क्रॉस है। इसका 35,000 डिमांड है। ये वाली बड़ी वाली इसका 55,000 की है। और ये इधर जो है बड़ी वाली इसका 75,000 रुपये। 50 लीटर दूध निकाल के दे सकते हैं। ਪੰਜਾਹ ਲੀਟਰ ਦੀ ਗਾਰੰਟੀ ਹੈ ਜੀ। 50 ਲੀਟਰ ਦੀ ਗਾਰੰਟੀ? हाँ जी 50 ਲੀਟਰ ਦੀ ਗਾਰੰਟੀ ਹੈ ਜੀ। ਇਹ ਸਾਈਡ ਮਾਰੀ ਹੈ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ? ਨਾ ਬਿਲਕੁਲ ਪ੍ਰੋਪਰ ਹੋਏਗੀ ਤਾਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ बना दो। बच्चे धीरे है जी धीरे। चाचा तेन परमात्मा करेगा वधिया रहे।
आवे यार सामने जर्सी का करो जर्सी का बंदा रख ले जी। अच्छा